आज मैंने बनाया मोरिंगा, जिसे कोई सहजन बोलता है, कोई ड्रमस्टिक। नाम चाहे जो भी हो, फायदे फुल ऑन टेस्ट फुल पावर। पहले थोड़ा सा फ्राई किया, फिर कढ़ाई में गया तेल, लहसुन मिर्ची का तड़का, प्याज टमाटर को इतना भूना कि पड़ोसी भी बोले क्या बनाया है। हल्दी नमक मिर्च धनिया का मैजिक। फिर मोरिंगा डाल के मस्त भुनाई, ऊपर से डाला और थोड़ा सा पानी। और बस गर्मा गर्म चावल के साथ इतना तीखा इतना मजेदार कि मेरा जुकाम भी भाग गया। तुम इसे सहजन बोलते हो या ड्रमस्टिक? कमेंट करो।